चावल हैं जिसको अभी ये पीसेंगी और यहाँ पे ये यह प्रोसेस देखिए ये पूरा ग्राइंडिंग का प्रोसेस है चावल पीसने का और ये लगभग हज़ारों साल पुरानी चीज़ है जो अभी ये तो घरों के जो रूफ़ होते हैं थोड़े छोटे रहते हैं और अभी भी जिनफैक्ट जहाँ मैं हॉस्टल में होटल में रुकाऊँगा चार बार मेरा सर जय हिंद दोस्तों और मैं हूँ अभी फाइनली चेन्नई में और चेन्नई एक्सप्लोरेशन का आज पहला दिन है बताना चाहूँगा अभी मैं हूँ दक्षिणा चित्र एक म्यूज़ियम है चेन्नई के अंदर और ये है तीस किलोमीटर मरीना बीच से दैट मीन थोड़ा आउटर चेन्नई में है बट ये एक अ, ये इसका पैम्फलेट है जो मुझे यहाँ पे दिया गया है पर बताना चाहूँगा ये जो दक्षिणा चित्र जो फाउंडेशन है मद्रास क्राफ्ट फाउंडेशन है अ, उनकी ऑर्गेनाइजेशन है और ये एक तरीके का आपका कल्चरल सेंटर है और साउथ के कई स्टेट्स जिसमें आंध्र प्रदेश केरला और मेजरली तमिलनाडु और आंध्र कर्नाटका ऑल्सो तो ये जितने भी साउथ के चार से पांच स्टेट्स हैं इनके कल्चर को प्रिजर्व करने के लिए ये म्यूज़ियम बनाया गया है और अभी इसके अंदर मैं जाऊंगा और आप लोगों को दिखाऊंगा कि किस तरीके से इस म्यूज़ियम को क्रिएट किया गया है और कल्चरली ये म्यूज़ियम किस तरीके से डेवलप किया गया है क्या तरीके से इसको अभी भी प्रिजर्व करके रखा गया है ताकि साउथ इंडियन कल्चर जो है उसके बारे में लोग जान सकें और स्पेशली मैं इसलिए आया हूँ यहाँ पर बताना चाहूँगा इसकी मंडे टू फ्राइडे टेन एम टू 6 पी एम का टाइमिंग है और ट्यूसडे को ये बंद रहता है और एक सौ की इसकी टिकट है अगर कोई भी चेन्नई आ रहा है तो यहाँ ज़रूर आ सकता है एक सौ की इसकी टिकट है एडल्ट की जो अप्लाई होगी तो जितने भी लोग यहाँ पे आना चाहते हैं ज़रूर आ सकते हैं और म्यूज़ियम को ज़रूर विज़िट कर सकते हैं अब हम अंदर चलते हैं और म्यूज़ियम को एक्सप्लोर करना शुरू वेरी ब्यूटिफुल प्लेस बहुत सुंदर जगह है और पार्ट्स में डिवाइडेड है तो आपको मैं धीरे धीरे सारा म्यूज़ियम समझाऊंगा। और यहाँ से अगर आप देखें ये शुरू हो गया है ये आ, आर्ट क्रिएशंस हैं जितनी भी ये सारी टोटली साउथ इंडियन कल्चर और इसको रिप्रेजेंट करती हैं और यहाँ पे ये स्कूल के बच्चे आए हुए हैं बहुत सारे तो जो जितना भी आर्ट गैलरी है जितना भी म्यूज़ियम है पूरा का पूरा साउथ इंडियन कल्चर और साउथ इंडिया को रिप्रेजेंट करता है जितने भी यहाँ पे आप देखेंगे आर्ट गैलरी धीरे धीरे मैं इसको आगे बढ़ता जाऊँगा एक्सप्लोर करता जाऊँगा जो सेक्शन है ये आर्ट गैलरी का सेक्शन है और बताना चाहूँगा कि यहाँ पर डिफरेंट तरीके की आर्ट पेंटिंग्स और डिफरेंट तरीके के ऑयल कैनवस यहाँ पे एग्जिस्ट करते हैं जिसमें आपकी ये अगर आप पीछे देखें ये महाबलीपुरम टेंपल की आ, सारी कैनवस है और क्रिएशन है बहुत पुराने टाइम के उसके बाद ये डिफरेंट लोगों का ऑयल पेंटिंग्स हैं ऑयल कैनवस हैं उसी तरीके से पूरा का पूरा जो आर्ट गैलरी है यहाँ पर डिफरेंट तरीके के डिज़ाइन हैं डिफरेंट तरीके के क्रिएशंस हैं डिफरेंट तरीके के पिक्चर्स हैं और बहुत सारे कैनवास हैं यहाँ पे ये वाला जो पोर्शन है इसमें मोस्टली आपको यहाँ यू विल सी के आ, ये एक सेक्शन है जो प्लैनेट्स का सेक्शन यहाँ पे बनाया हुआ है और ये मिक्स कलर की ड्राइंग है डिफरेंट डिफरेंट मॉन्यूमेंट्स की डिफरेंट डिफरेंट लोकेशंस की डिफरेंट डिफरेंट लोगों की और बहुत ब्यूटीफुल सेक्शन है ये वाला इस म्यूज़ियम का तो, जैसे, तो जैसे कि मैंने आपको बताया ये वाला जो पूरा सेक्शन था ये पूरा ऑयल कैनवस पेंटिंग्स का और ये मेजरली आर्ट गैलरी अगर आप इस म्यूज़ियम में आते हैं और यहाँ पे 1977, 1978, 76 के कलेक्शंस हैं बहुत सारे जो मेरे पीछे आपको दिख रहे हैं और ये यहाँ पर डिफरेंट तरीके की ऑयल पेंटिंग्स हैं जिसमें आपको यहाँ पे लैंडस्केप ऑयल ऑन कैनवस ऐसे ये फैलर नेगेटिव एक्लिक ऑन कैनवस ऐसे बहुत सारी ब्यूटीफुल आर्ट गैलरी आपको यहाँ पे दिखेगी एंड यू विल सी अब इस ब्यूटीफुल आर्ट गैलरी से आगे बढ़ते हैं एंड देखते हैं कि अब यहाँ से म्यूजियम का नेक्स्ट पार्ट कौन सा पहुँचाएगा जैसे कि आप मेरे पीछे देख रहे होंगे आपको पूरा फॉरेस्ट ही फॉरेस्ट दिख रहा होगा यहाँ पे ये यह पूरी गैलरी जो है पूरी फॉरेस्ट में ढकी हुई है इट इज़ कम्प्लीटली फॉरेस्ट और बहुत सारी नेशनलिटीज़ के लोग यहाँ पे आए हुए हैं बहुत सारे फॉर्नर्स आए हुए हैं साउथ के कल्चर को देखने के लिए स्पेशली और बहुत ही ब्यूटीफुल ब्यूटीफुलवायरमेंट है बिल्कुल शांत पीसफुल और मोस्टली आपको यहाँ पे जो कल्चर दिखेगा उसमें आपको यहाँ पे लोग आर्टिस्टिक और जितना भी कल्चरल फॉर्म है उसको प्रेजेंट करते हुए दिखेंगे अभी मैं आ गया हूँ तमिलनाडु हाउस के अंदर और अभी तमिलनाडु हाउस आप लोगों को दिखाता हूँ तो हर हाउस से पहले मैं आप लोगों को बता दूंगा जो यहाँ पे डिवीज़न है तो अभी तमिलनाडु हाउस अंदर से देखते हैं कि कैसा होने वाला है इज़ द आउटर सेक्शन ऑफ तमिलनाडु भवन और ये तमिलनाडु जो यहाँ का भवन है उसका आउटर सेक्शन है और ये पूरा अगर आप मेरे पीछे आप देखें तो आपको पूरा इट विल गिव यू द वाइब ऑफ तमिलनाडु मेस्टली जो तमिलनाडु का कल्चर है वो इस भवन से पूरा रिलेटेड है और यहाँ पे उसका तमिलनाडु का जितना भी आ, हिस्ट्री है कल्चर है वो सब यहाँ पर दिखाया गया गाइज ये जो है ये मैं आपको समझाता हूँ ये वुडन ब्लॉक्स हैं जितने भी आप मेरे पीछे देख रहे हैं जब कोई भी क्लॉथ डिज़ाइन होता है उसके ऊपर जो प्रिंट किया जाता है ये वो सारे ब्लॉक्स हैं और मेजरली आपको इस सेक्शन में आर्टिस्टिक फॉर्म जितना भी है तमिलनाडु का जैसे जो अगर ये आपको क्लॉथ में दिखाता हूँ तो जो वुडन ब्लॉक मैं आपको दिखा रहा हूँ उनको यूज़ करके पूरा प्रिंट बनाया गया है तो मेजरली आप जितना भी पोर्शन यहाँ पे देखेंगे आपको ये दिखेगा कि ये सारा क्लॉथ आर्टिस्टिक और टेक्सटाइल और तमिलनाडु का टेक्सटाइल रोल और टेक्सटाइल में कितना बड़ा इंडिया में रोल हो रहा है वो सारा इस पूरे पोर्शन को दर्शाता है और यहाँ पे आपको पूरा प्रेयर मैट से लेके आपको यहाँ पे ये पूरा कालीन जिसमें आप देख रहे होंगे डिज़ाइन में और बाकी ये क्लोथिंग जितनी भी है जो आ, इन प्रिंट्स के ब्लॉक्स को यूज़ करके बनाई गई है वो सारी आपको यहाँ पे दिखेगी गाइज ये जो सेक्शन आपको मैंने दिखाया इसमें तमिल कल्चर और तमिल का जो बैकग्राउंड रहा है जो हिस्ट्री रही है और कल्चर रहा है उस सब का इसमें जिक्र है और मेजरली जो है तमिल स्क्रिप्चर तमिल लैंग्वेज जिसको पुराने कई जैसे कि मैंने बताया था कि हा, हा, तमिल और संस्कृत जो है दुनिया की सबसे पुरानी भाषाओं में आती है वैसे तो हर देश की अपनी भाषा की का एक वैल्यू रखती है बट हिस्ट्री जो है तमिल की उसके बारे में बता रहा था मैं कि आप अगर ये सेक्शन देखेंगे तो इस सेक्शन में आपको मेजरली uh, जो है तमिल जो पुराने टाइम था वहाँ तब जो है uh, आपकी uh, कॉपर के uh, आपके कॉपर के काइंड ऑफ एक पेपर बना के या फिर उसके बाद एक पेपर की स्क्रिप्चर्स ऐसे पॉइंट्स और इस सब तरीक़ों से बहुत सारी चीज़ों पे तमिल जो है लैंग्वेज उसको सेव किया गया है उसको उस टाइम लिखा गया है आज से कई दशकों पहले जब और इस तरीके से उसको सेव किया गया है कि ताकि उसको आराम से जो है पढ़ा जा सके और आगे यूज़ किया जा सके उसके अलावा इस सेक्शन में आपको जो तमिलनाडु गया मेजरली सितार और म्यूज़िक का बहुत बड़ा एलिमेंट दिखेगा और मिक्स कल्चर का तमिल कल्चर का जो है श्रीलंका तक जाता है मेजरली तमिल कल्चर का एलिमेंट सारा इस बारे में दिखेगा और ये जो सारे एलिमेंट हैं तमिल कल्चर के ये आपको यहाँ पे इस पोर्शन में दिखेंगे मेजरली तमिल के बारे में ये एक और ब्यूटीफुल सेक्शन है तमिलनाडु भवन का जो मैंने आपको बताया तो जितना भी आप यहाँ पर देख रहे हैं ये पूरा पोर्शन आपको जो तमिलनाडु भवन है और उसका पूरा जैसे कि मैं बताता जा रहा हूँ कि तमिलनाडु का जो कल्चर है और तमिलनाडु का जो एप्लीकेशन है और तमिलनाडु जिस कल्चर से जाना जाता है वो सारा आपको यहाँ पे दिखेगा इनफैक्ट हाउसेस भी जो आपको दिखेंगे ये पूरे इस तरीके से जिस तरीके से तमिलनाडु है और उसका कल्चर है वो तरीके से आपको यहाँ पे दिखेगा नहीं आती है और उस वजह से मैं थोड़ी चीज़ें समझ नहीं पा रहा बट ये आपको ग्राई सराइंडिंग दिखा रहा हूँ मैं जो अम्मा यहाँ पर कर रही हैं और ये चावल हैं जिसको अभी ये पीसेंगी और यहाँ पर ये यह, आप प्रोसेस देखिए ये पूरा ग्राइंडिंग का प्रोसेस है चावल पीसने का और ये लगभग हज़ारों साल पुरानी चीज़ है जो अभी ये कर रही हैं और दिखा रही हैं तो हर चीज़ के यहाँ पे छोटे छोटे अमाउंट में एक प्राइजेज़ हैं दस रुपये पचास रुपये सौ रुपये आप जो भी अमाउंट पे कर सकते हैं तो ये प्रोसेस था राइस ग्राइंडिंग का जो अभी मैं आपको दिखा रहा हूँ इज़ फाइनली आई एम इन कर्नाटका भवन और ये है कर्नाटका का कल्चर यहाँ पे इस म्यूज़ियम में और यहाँ पे ये पूरा अगर आप मेरे पीछे सी एंट्री देखें ये पूरा कर्नाटका का कोस्टल बेल्ट और वेस्टर्न घाट्स स्पेशली एनिमल्स और जितने भी जितने भी कर्नाटका में जैसे कि बंदीपुर में अभी मैंने आपको ब्लैक बेर भी दिखाया था तो कर्नाटका में जब हम थे और मैंने जो एक्सप्लोरेशन आपको करना कर्नाटका की दिखाई है उसका मेजरली यहाँ जिक्र किया हुआ है लेपर्ड्स का एलिफेंट्स का और बहुत सारी बर्ड स्पीशी हैं उसके बाद एलिफेंट्स जो बंदीपुर में टी स्टेट वगैरह में घुस जाते हैं उसके बारे में जिक्र है और मेजरली यहाँ पे जो है कर्नाटका का जो मेजर बंदीपुर फॉरेस्ट जो एरिया है मेजर कर्नाटका का जहाँ पे मैंने आपको पूरे शूट करके दिखाया है उसके बारे में यहाँ पर मेजरली इस हाउस में डिस्कशन हुआ हुआ है और उसके अलावा आगे अभी आपको दिखाते हैं हाउस जो है ये कोड़ावा हाउस है और मेजरली जो ये बात कर रहा है कोड़ावा कल्चर के कोडावा फैमिलीज़ के बारे में बात कर रहा है इनके बारे में आपको मैं बताता हूँ कर्नाटका के कर्क जो एक शहर है कर्नाटका के अंदर उसमें ये फैमिली पूरा कल्चर जो बैकग्राउंड चलता आ रहा है उसके बारे में पूरा है जिसमें फील्ड मार्शल कैरियप्पा जिनके बारे में काफ़ी लोग जानते होंगे जो भी डिफेंस में इंटरेस्ट रखते हैं बाकी जनरल थेअम्मा और कूर्ग रेजिमेंट का भी रोल है जो पुराने ब्रिटिश टाइम में हुआ करती थी और उसके अलावा बहुत सारे ऑफिसर्स हैं पूर्ग रेजिमेंट के अंदर और बहुत सारे लोग जो हैं पूर्व कल्चर से जाने जाते हैं जो पुराने कोडावास के नाम से इन्हें कहा जाता है और कोडावास के नाम से पूरा लोग जो हैं प्रसिद्ध हैं तो उसके बारे में यहाँ पे पूरे इस म्यूजियम में बात हो रही है और कोडावास की पूरी हिस्ट्री और स्पोर्ट्स में उनका इंट्रैक्शन और बहुत उनके घरों का जो क्रिएशन है डिज़ाइंस हैं वो आप देखिए कि डिफरेंट तरीके से यहाँ पे इनके घरों की क्रिएशन होती है तो उसके बारे में पूरा ये कर्नाटका का, का सेक्शन है और ये कोडावास का हाउस है जिसके बारे में मैं अभी आपको बताऊँ अभी मैं आ गया हूँ कर्नाटका के बाद अब मैं हूँ आंध्र हाउस के अंदर और आंध्र प्रदेश जो है उसके बारे में आप थोड़ा जानते हैं बहुत ही ब्यूटीफुल पहले तो म्यूज़ियम के बारे में आपको मैं बता दूं कि बहुत ही ब्यूटीफुल म्यूज़ियम है बहुत बड़ा है तो मेक श्योर sure जब भी अगर आप लोग आ रहे हैं तो कम से कम दो से तीन घंटे का टाइम निकाल के आएँ और दो से तीन घंटे का टाइम यहाँ पर आपको चार घंटे मिनिमम आपको यहाँ चाहिए क्योंकि बहुत माइन्यूट माइन्यूट माइन्योटी चीज़ें हैं और पढ़ना बहुत ज़रूरी है उन्हें और जानने के लिए बहुत टाइम चाहिए तो मेक श्योर sure कि आप जब भी आ रहे हैं यहाँ पे आने के टाइम आप अपना टाइम निकाल के आएँ और आंध्रा का जो हाउस है अब उसे एक्सप्लोर करते हैं कर्नाटका और तमिलनाडु हो चुका है अब मैं आंध्रा की तरफ चलता हूँ ये है आंध्रा का हाउस मैं अभी आपको ये प्रॉपरली दिखाता हूँ ये देखिए ये पूरा ऊपर से अगर आप देखेंगे तो ये यहाँ से इसका लकड़ी के बैम्बू का काम हुआ हुआ है पूरा बैम्बू टेढ़े करके ऊपर तक बैठा रखे हैं और उसके बाद ये पिलर है बीच में तो ये शायद ऊपर का जो पोर्शन है ये रेन प्रोडक्शन के लिए है जो कि कोस्टल एरिया में काफ़ी किया जाता है ताकि पानी नीचे गिरे अंदर घर के नार ये सेंट्रल सीमेंट से बनाया हुआ ये सेंट्रल पार्ट है आंध्रा के घर का एक ये आपको ऐसा आंध्रा का घर दिखाया हुआ है तरीके से जैसे आंध्रा का घर होता है और ये आप इसमें देखेंगे तो ये आ, पॉटरी का काम किया हुआ है कुम्हार जिसे हमारी साइड में कहते हैं जो मिट्टी के बर्तन बनाते हैं और ये भगवान की फोटोग्राफ और ये ऊपर कॉपर के बर्तन तांबे के बर्तन का बहुत बड़ा रोल है और हाइट जो है वो मैं आपको एक बात बताऊं कि साउथ इंडिया के लोगों की जनरल हाइट फाइव सेवन फाइव एट के आसपास रहती है तो घरों के जो रूफ़ होते हैं थोड़े छोटे रहते हैं और अभी भी इनफैक्ट जहाँ मैं हॉस्टल में होटल में रुका हूँ चार बार मेरा सर बज चुका है क्योंकि नॉर्थ के रीजन के जो जनरल हाइट रहती है काफ़ी जो पंजाब हरियाणा साइड हमारी रहती है वो छः दो छः तीन छः पाँच मिनिमम पाँच ग्यारह आपको लेगी तो उस वजह से थोड़ा यहां पर से क्योंकि सेलर कम्युनिटी है और आ, इंडियन डिफेंस में बहुत बड़ा रोल है सेलर कम्युनिटी का इसलिए शिप्स की हेड भी जो रहती है वो हमेशा कम रहती है इसलिए अगर आप कभी भी देखेंगे इंडियन नेवी में जो सेलर्स की रिक्वायरमेंट होती है वो थोड़ी हाइट कम और बहुत ही लीन फिजिक ताकि वो ओशियन से फैमिलियर हों और इस तरीके से हमारा डिफेंस डिवाइडेड है तो ये आंध्रा का घर था जिसके बारे में आपको बता रहा था और ये बहुत ब्यूटीफुली तरीके से बनाया हुआ है एक बार इसको आपको बाहर से भी दिखा देता हूँ ताकि आप समझ पाएँ कि आंध्र प्रदेश में घर जो होते हैं वो किस तरीके से बनाए जाते हैं ये आप देखिए ये पूरा प्रॉपर पुराने वे में आंध्रा का घर है अभी हम हैं आंध्र भवन के अंदर और यहाँ पर कपड़ों का बहुत ज़बरदस्त काम हो रखा है अगर आप देखें तो यहाँ पर आप आपको दिखेगा कि ये कॉटन के सारे कपड़ों की बहुत पुराने ट्रेडिशनल धागा बनाने की यहाँ पर ये अगर आप देखेंगे पूरा धागा बनाने की ये मशीन्स हैं और ये सारा यहाँ पे काम हुआ हुआ है यहाँ पे अभी भी आपको इनफैक्ट कारीगर बैठे दिखेंगे जो काम कर रहे हैं और ये धागा बना रहे हैं तो यहाँ के अगर आप देखें ये हज़ारों साल पुराना प्रोसेस है जो यूज़ होता आ रहा है और ये मशीनरी का काम नहीं है ये हाथ का काम है दैट मीन्स पुराने टाइम से जो चीज़ें चलती आ रही थी वो सारी चीज़ों का इम्प्लीमेंटेशन यहाँ पे हुआ हुआ है और वो सारे तरीक़ों से यहाँ पे काम अब यहाँ पर आपको मैं दिखाता हूँ ये देखिए ब्यूटीफुल सा ये सेक्शन है जिसमें आपको ब्यूटीफुल पॉटरी होते हुए दिखेगी ये पुरानी आंध्र की आर्किटेक्चर से उनका कल्चर है और ये आधी इसमें देवी देवताओं की फोटोग्राफ्स आपको दिखेंगी ये सारा पॉटरी का क्रिएशन है और आप इसको टच नहीं कर सकते हैं बट ये बहुत ब्यूटीफुल सेक्शन है देखने के लिए और एक्सप्लोर करने के लिए डिवाइस ये डिवाइस ये था आंध्रा का हाउस और आंध्रा आपको मैंने दिखा दिया तमिलनाडु हो गया कर्नाटका दिखा दिया अब मैं आपको मेरी फेवरेट साउथ इंडियन स्टेट जो कि लास्ट स्टेट भी है इस म्यूजियम की वो है केरला और अब मैं आपको केरला भवन दिखाता तो हूँ यहाँ से तो गाइज़ फाइनली अब आ गया हूँ मैं लास्ट केरला हाउस जो है कि है लास्ट यहाँ का आ, स्टेट जो बचा है और मेजरली यहाँ के साउथ इंडियन स्टेट्स जो हैं वो कवर किए गए हैं जिसमें तेलंगाना शायद आंध्रा में ही कवर्ड है तो उसका शायद उसी में पार्ट है बाकी सारा साउथ का स्टेट्स हैं और मेरा फेवरेट स्टेट केरला जो कि मैं लास्ट कवर कर रहा हूँ बट ये मेरे दिल के सबसे पास है और माई फेवरेट मोस्ट फेवरेट स्टेट इन साउथ इंडिया इज़ केरला नो डाउट इन इट और किसी भी चीज़ के एलिमेंट्स को आप लें बट दिस इज़ माई फेवरेट स्टेट इन साउथ इंडिया केरला एंड लेट्स एक्सप्लोर केरला ना हो अभी हमें कोटकम हाउस में और जो कि केरला का ट्रेडिशनल कल्चर uh, है जो मैंने अभी पूरा केरला में रह के उसे एक्सप्लोर करा है पास से देखा है और कासरगोड का भी यहाँ पे जिक्र है कासरगोड जो मैंने आपको बताया था कि तुल्लु नाडु की बेल्ट में केरला का पोर्शन भी आता है जिसमें कासरगोड़ जगह है जहाँ तुल्लू स्पीकिंग लोग हैं और ये जो आप है केरला का आपको मेमल पेंटिंग यहाँ पे जिसमें डिफरेंट डिफरेंट भगवान डिफरें डिफरें और डिफरेंट डिफरेंट डिफरें लोग आपको दिखेंगे जो यहाँ पे ये मेरा चेन्नई एक्सप्लोरेशन का एक्चुअली सबसे अमेजिंग प्लेस मुझे किसी मेरे चेन्नई फ्रेंड ने रिकमेंड करी है तो आ, और थैंक्स टू हिम कि मैं इतनी ब्यूटीफुल जगह आ पाया और ये जगह देख पाया क्योंकि पूरा साउथ इंडिया का एक टच मुझे जो यहाँ पे तीन चार घंटे में मिला और मुझे सारी मेमोरीज रिफ्रेश हो गई वहाँ की सो so, ये आपका आ, ट्रेडिशनल अगर आपको दिखाता हूँ कि ये इनका ट्रेडिशनल आर्ट फॉर्म है कल्चर है जिसमें जिसमें आप देखेंगे क्रॉप्स का बहुत ज़्यादा रोल है क्योंकि आ, किसान जो है या फिशरमैन बेल्ट जो है वो गेहूँ चावल इन सब को बहुत पूजती है क्योंकि उनका बिलीफ यह है कि उनकी किसान की फ़सलें कभी ख़राब नहीं होनी चाहिए जैसे हमारे पंजाब हरियाणा में अगर आप जाएंगे तो आ, मकर संक्रांति लोहड़ी जो कॉन्सेप्ट है उसका मीनिंग यही है लोहड़ी का कॉन्सेप्ट भी है, यही है कि किसान अपनी फसलों के टाइम पे खुशियाँ मनाते हैं कि उनकी फसलें अच्छी रहें पूरे साल वैसे ही कासरगोड़ और का ये कल्चर है जिसके बारे में आपको मैं बता रहा हूँ और ये पोर्शन उससे गाइस केरला हाउस के अंदर एक बहुत इम्पोर्टेंट पहले तो आपको केरला हाउस दिखाता हूँ ये देखिए ये पूरा केरला हाउस है और ये बहुत जैसे कि मैंने आपको बताया था कि हा, हाइट का बहुत बड़ा आ, रोल है हाइट का बहुत बड़ा रोल है इस वजह से थोड़ा डाउन रहती हैं यहाँ पे रूफ्स और इस घर की भी आपको रूफ थोड़ी कम मिलेगी बट uh, ये आपको कॉन्सेप्ट समझाता हूँ यहाँ पे एक बहुत अमेजिंग जगह है ये को दिखाता हूँ आप ये है कॉयर कवर ऑन टॉडी कंटेनर और ये एक फ़िशरमैन uh, ऊपर पेड़ पे चढ़ा हुआ है नारियल के और ये दो कंटेनर हैं यहाँ पे जो रखे हुए हैं तो इसका कॉन्सेप्ट ये है कि ये जो कंटेनर रहते हैं uh, नारियल का केरला में कॉयर बोले तो हालांकि मैंने पिया हुआ है क्योंकि मैंने केरला में काफ़ी ट्रैवल किया था इस बार तो एक वाइट कलर की ड्रिंक होती है जिसको नारियल से बनाया जाता है और ये जैसे हमारे छाछ होती है नॉर्थ में उसको इस तरीके से यूज़ किया जाता है और कर्नाटका में भी एक ऐसी रसम शायद उसे कहते हैं जिसमें मिर्च पड़ती है तो कर्नाटका में भी एक ऐसी ड्रिंक होती है जो बहुत तीखी होती है बट बहुत ठंडा करती है तो केरला में भी आ, ये नारियल के पेड़ से बनाई जाती है और इस ट्रिंग का बहुत बड़ा महत्व रहता है यहाँ पर गैज़ भूता कोला के बारे में तो आप लोगों को मैंने बहुत विस्तार में बताया है बट भूता कोला के अलावा केरला का जो सेकंड आर्ट फॉर्म है वो है थैम इसको भी मैंने सर्च किया था मेरे पास टाइम की कमी की होने की वजह से मैं इसे शूट नहीं कर पाया पर यह भी आपका भूता कोला की तरह थैम जो है रहता है ये आर्ट परफॉर्मेंस रहता है जो केरला में परफॉर्म किया जाता है और ये आपको केरला uh, के, के मोस्टली कासरगौड़ और जितना भी केरला का कथकली आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगा जैसे कथकली रहता है वैसे थैम रहता है वैसे भूता कोला रहता है डांस फॉर्म जो हैं ये पूरे कोस्टल बेल्ट के हैं बट डिफरेंस इन सब में सिर्फ ये है कि आपको डिफरेंट कल्चर देखने को मिलता है तो ये भी एक बहुत बड़ा एलिमेंट है इसमें आपको आपकी फ़ोटो दिखा देता हूँ कि अगर आप देखें आर्टिस्ट की फ़ोटो इस तरीके से आर्टिस्ट ड्रेस होकर परफॉर्म करते हैं और ये थैम उनका बारे में यहाँ मैंशन है कोरला में क्रिश्चियनिटी बहुत बड़े लेवल पे है इसी वजह से यहाँ पे आप देखेंगे जीसस क्राइस्ट और बाइबल भी यहाँ रखी हुई है तो क्राइस्ट Christ और क्रिश्चियंस के लिए केरला में बहुत बड़ा बहुत ह्यूज मेजोरिटी है और वैसे जो साउथ है उसमें सारे मिक्स कल्चर हैं तो आपको हर तरीके के लोग हर जगह मिलेंगे ये सबसे ब्यूटीफुल बात है पूरे साउथ इंडिया की अगर आप यहाँ ट्रैवल करेंगे ये जो पोर्शन है ये बात करता है केरला के इस्लामिक के हिस्ट्री के बारे में और इस्लामिक कल्चर का इंट्रोडक्शन जो केरला में हुआ है आ, पुराने इस्लाम में अगर हम यहाँ देखें तो यहाँ पे आपको दिखेगा कि अरब्स का जो है आ, पुराने टाइम में आ, रोल रहा है और जो सेंट भी है सूफ़ी भी पुराने रहे हैं उनके बारे में ऐसा कहा गया है कि वो हिंदू और आ, कन्वर्जन करके अमीरेट्स गए जैसे कि यहाँ पे लिखा है वो मैं आपको बता रहा हूँ जो इन्फॉमेसन यहाँ दे रखी है और बाकी इस्लाम के बारे में यहाँ पे बात की गई है जो केरला में एक और बड़ा मेजर रिलीजन है और इस्लामिक लोग जो हैं वो आ, केरला के अंदर काफ़ी मेजॉरिटी में हैं और ये आप यहाँ पे अगर देखेंगे तो कुरान यहाँ पे रखी हुई है और ये शायद मक्का मदीना की फोटोग्राफ है ऊपर और ये कुरान है और यहाँ पे इनके बारे में विस्तार में पूरा इस रूम के अंदर पूरा मेंशन किया गया है कि किस तरीके से इस्लाम का इंट्रोडक्शन केरला के अंदर हुआ और किस तरीके से इस्लाम जो है वो केरला के अंदर आया तो वही जक्शिना म्यूजियम के साथ यहाँ तक होता है मेरा सफ़र ख़त्म और आपको मैंने मेजरली जो सारे हाउसेस यहाँ पे थे तमिलनाडु कर्नाटका केरला आंध्र प्रदेश ये सारे हाउसेस दिखाए और सबके बारे में बताया तो बहुत ही अमेजिंग मेरा एक्सपीरियंस रहा यहाँ पे साउथ के कल्चर को बहुत क्लोजली देखने के लिए एंड ये अकेली जगह मुझे पूरे साउथ इंडिया में मिली है जहाँ पे मुझे सिंगल जगह पे काफ़ी स्टेट्स के काफ़ी डांस फॉर्म कल्चर जहाँ मैं एक्चुअली खुद गया हूँ जो मैंने देखे हैं वो मैं देख पाया तो जो भी लोग इस्पेशली चेन्नई अगर आते हैं तो ये प्लेस ज़रूर मैं रिकमेंड करूँगा कि यहाँ पे ज़रूर आएँ ज़रूर आएँ क्योंकि यहाँ से आप बहुत अपना टाइम सेव कर लेंगे साउथ इंडिया के बारे में पता करने के और यहाँ पढ़ेंगे अगर आप यहाँ चार से पाँच घंटे का टाइम निकाल के आएँ तो यहाँ पर रेस्टोरेंट्स वगैरह भी हैं कैफ़े हैं तो फैमिली के साथ आ रहे हैं या पार्टनर के साथ आ रहे हैं सोलो आ रहे हैं आराम से यहाँ पर टाइम स्पेंड कीजिए मैं फ्रैंक्चुअली बहुत टाइम स्पेंड करना चाहता था पर थोड़ा जल्दी में हूँ ज़्यादा टाइम जल्दी आ भी नहीं पाया तीन बजे के आसपास में आया था और चार साढ़े चार बजे मुझे निकलना पड़ रहा है बट और टाइम मैं स्पेंड करना चाहता था बट इतनी लंबी जर्नी है कन्या कश्मीर टू कन्याकुमारी की कि मेरे पास टाइम की हमेशा शॉर्टेज ही रहती है और इस ट्रिप पर सबसे मेजरली मेरे साथ यही इशू आया कि मैं सिर्फ यही सोचता रहता हूँ तो काश इस जगह पर थोड़ा और टाइम होता काश इस जगह पर बहुत थोड़ा टाइम होता बट प्रॉब्लम ये है कि अभी यहाँ से कोलकाता एक नॉर्थ ईस्ट काफी इंडिया का पार्ट बचा है सो होप सो आप लोग कोई वीडियो पसंद आया हो अगर हो सके तो वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर करना ना भूलिएगा और यहाँ पे जब भी आप आते हैं कोई भी हेल्प चाहते हैं तो मेरा इंस्टाग्राम चैनल भी है गौरव स्कोप के नाम से आप वहाँ पे भी मुझे मैसेज कर सकते हैं या यहाँ पे भी कमेंट में लिख सकते हैं